महकमा मौसमियात ने मुल्क के चंद शहरों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की पेशन गोई कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश होने का इम्कान है। इस्लामाबाद और गिरदोनवा में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। पंजाब के बेशतर इजला में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है।